अस्सलाम वालेकुम। आज हमारी तैयारी है, बस आज हमारा आखिरी दिन है मरी में, तो ये व्लॉग मैं आप लोगों को नहीं दिखा सकी क्योंकि मेरे घर पे मेहमान थे, मेरी बहन आई हुई थी, मेरी भांजी आई हुई थी, तो ये काफ़ी दिनों के बाद जो है ना मरी वाला व्लॉग मैं लगा रही हूँ। एक टाइम ही नहीं मिलता कब कोई किसी के घर में आ जाए, तो एक ऊपर से गर्मी है, फिर मेहमानों के साथ तो बस बड़ी वो होती है बंदे को उलझन। गर्मी की वजह से भी कोई काम ही नहीं हो सकता, तो मैंने कहा चले आज मैं अपना व्लॉग मरी वाला लगा लूँ, काफ़ी दिनों के बाद ही लगा रही हूँ। तो बस हमने रात को पैकिंग कर ली थी, पैकिंग हो गई, सुबह सुबह हम उठे, नाश्ता किया, नाश्ते के बाद जो था ना हमने जाना था कोहाला, तो बच्चों ने बस जल्दी जल्दी तैयारी करके आए हैं, नाश्ते पे चेंज कपड़े भी कर लिए हैं, सारा कुछ। हमने कहा चले जैसे ही नाश्ता हम करते हैं तो यहाँ से निकलते हैं सुबह सुबह। तो हम रास्ते में इतना मौसम अच्छा पड़ रहा था, बादल वगैरह भी थे, मौसम ठंडा, वैसे भी मरी का मौसम तो ठंडा ही होता है, तो जिस जगह पे हम जा रहे हैं वहाँ काफ़ी ठंड होती है कोहाला में। तो ये रास्ते में जो है ना इतने एंजॉय करते गए मौसम को भी और रास्ते की ठंडक को भी एंजॉय करते गए। तो जब हम पिछले साल आए थे ना बहुत ही मज़ा आया था, बहुत ही वहाँ पे रश था। इस दफ़ा बस देखो जा तो रहे हैं कि वो सुना तो यही है कि भाई अब वहाँ उस जगह पे जो है ना बैठने नहीं देते, क्योंकि पीछे से पानी का इतना भाव आ जाता है कि पता ही नहीं चलता। तो रास्ता बहुत मज़े का है, ये ग्रीनरी है, बहुत ही सब्ज़ा है आगे। ये अब आगे हम बस नज़दीक पहुँचने वाले हैं, ये कच्चा रास्ता भी आगे से आ जाता है। तो अब हम वही जगह ढूंढ रहे थे कि जहाँ हमने पहले काफ़ी लोग थे, बहुत रौनक थी, पानी में चारपाइयाँ बिछी हुई थी, वो हमें कुछ भी उस जगह पे जो था ना नज़र नहीं आ रहा था। हम काफ़ी इधर उधर घूमते रहे, गाड़ी को कभी आगे करते पीछे पे, वो जगह कहाँ पे है जहाँ हम पहले बैठे थे वहाँ पे। तो अब इतना पानी, ये देखें इतना पानी नज़र आ रहा है, बस कोई एक दो चारपाई पड़ी है, वो भी हल्के थे थोड़े से पानी में। वो जगह जो है ना उस जगह पे बहुत पानी है जहाँ पिछले साल पहले हम गए थे, वो तो इतना बड़ा दरिया बना हुआ है। तो खैर हम गाड़ी रोकी, यहाँ पे चले, हमने कहा बैठे थोड़ा, चारपाई पे बैठे, चारपाई पे मज़ा वो नहीं आ रहा था जो पिछले साल हमें वहाँ पे मज़ा आया पानी में। ये पानी देखें कितना गहरा पानी है जहाँ हम चारपाइयाँ बिछा के बैठे हुए थे पहले। तो डर भी लगता था कि ये नौ के पीछे से इतना पानी आ जाए। पहले देखें क्या हालात थे पानी के पिछले साल। तो ये वही जगह है, ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ना, कितना गहरा पानी है। और यहाँ थोड़ा थोड़ा पानी था, चारपाइयाँ, इतने लोग, इतनी रौनक थी, बस अब चारपाइयाँ पड़ियाँ लोग नहीं है। तो बस हम भी थोड़ी देर के लिए हमने कहा चले यहाँ रुकते हैं, चलो पाँव शाँव ठंडे करते हैं। तो बस यहाँ पे थोड़ी देर के लिए हम रुके, पानी जो है में डूबी हुई हैं चारपाइयाँ भी। तो फिर कहाँ बंदे का दिल करता है यहाँ बैठने को, और डर लगता है कि यहाँ बैठो चारपाई के साथ ही अपनी ये नाव के साथ ही चले जाए दरिया पे। तो बस वहाँ थोड़ी देर बैठ के हम लोग रवाना हो गए। तो ये देखिए मौसम, ये शाम का मौसम है, शाम हो रही है तो बादल आ जाते हैं। जैसे ही मरी में शाम होती है ना, ऐसे मज़े का मौसम बन जाता है, बादल आ जाते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है ये वाला मरी का मौसम जो होता है ना शाम का। सुबह तो होती है ठंड भी बादल, लेकिन शाम को जो होता है ना बहुत गहरे बादल आ जाते हैं और बहुत ही अच्छा लगता है। मैं घर को रवाना हो गया, लेकिन मरी का जो ट्रिप था ना हमारा बहुत ही मज़ा आया, बहुत ही हमें अच्छा लगा। तो ये रास्ते में हम बहुत एंजॉय करते हुए आ रहे हैं, बादल हैं, तो शाम का टाइम हो गया, शाम के टाइम तो वैसे भी ऐसे मज़ा आता है, काले काले बादल आ जाते हैं और दिल करता है कि वहाँ से निकले नहीं। जब गर्मी हो ना तो मरी में जाए तो दिल ही नहीं करता आने को, लेकिन आना पड़ता है, घर में तो आना ही है हमने। बस जी हम यहाँ से रवाना होकर घर पहुँच गए। मैंने आप लोगों से इजाज़त दूँ, अल्लाह हाफ़िज़।